तो इस रेसिपी में ना ही चीज़ का इस्तेमाल करूँगी और ना ही इसमें डालूँगी क्रीम, मगर बनेंगे ये कोई इतने जायकेदार कि आपको ऐसा लगेगा कि आपने इसमें भर भर कर चीज़ ऐड की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें हैप्पी रहें और हेल्दी रहें। तो मैं हूँ फ़ाइज़ा और वेलकम करती हूँ आपको चटपटे पकवान में। आज फिर से आप लोगों के लिए एक बड़ी ही यूनिक रेसिपी लाई हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन नूडल्स कबाब। बहुत बहुत टेस्टी बनते हैं, जायके में तो इनका जवाब नहीं। तो रेसिपी को एंड तक देखें, अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। तो चलें फिर रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये टेस्टी चिकन नूडल्स कबाब बनाने के लिए सबसे पहले तो एक फ्राइंग पैन में डाला है मैंने तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब मक्खन के साथ ही मैं डालूँगी 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। इससे क्या होगा, बटर जलेगा नहीं। चलें जी, जैसे ही बटर गर्म हो जाए आप इसमें डाल दें 4 टेबलस्पून के करीब मैदा, या फिर 1/4 कप मैदा आप लोगों ने शामिल कर देना है। अब मैदे को मिक्स करते हुए मैं भून लूँगी। मैदे को भूनना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसे नहीं भूनेंगे तो इसका कच्चापन रह जाएगा। मगर मैदे को ना ही कोई कलर देना है और ना ही इसकी ज़्यादा भुनाई करनी है। बस 2 से 3 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे भूनें। जैसे ही आपको अच्छी सी खुशबू आने लगे ना, आप इसमें डाल दें 1 कप भर के दूध का। अब ये नॉर्मल साइज़ का कप है जिसमें हम रोज़मर्रा में चाय पीते हैं। दूध उबला हुआ और ठंडा इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छा, दूध डालने के बाद फ्लेम को बिल्कुल ज़ीरो फ्लेम पे ले आएँ। अब क्या करें, मैदे की गुठलियों को स्पैचुला की मदद से ख़त्म करते जाएं। तो जैसे जैसे आप लोग मिक्स करते रहेंगे, ये पेस्ट या फिर सॉस जो कि हमने मैदे और दूध से बनाई है गाढ़ी होना स्टार्ट हो जाएगी। चलें जी, अब इसमें कुछ मिर्च मसाले भी डाल लेते हैं। तो मैं डालूँगी इसमें नमक तकरीबन ½ टीस्पून। इसके अलावा शामिल करूँगी मैं लहसुन का पाउडर ½ टीस्पून। अगर लहसुन पाउडर नहीं है तो आप लोग इसमें फ्रेश लहसुन भी डाल सकते हैं। काली मिर्च का पाउडर ½ टीस्पून और चिकन पाउडर का इस्तेमाल करूँगी मैं ½ टीस्पून। तो अभी भी मैंने फ्लेम को बिल्कुल ज़ीरो फ्लेम पे रखा हुआ है, ताकि हम इसकी अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लें। जैसे जैसे आप लोग मिर्च मसालों को मिक्स करेंगे ना, ये डो की शेप में आता जाएगा, यानी कि इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा और पेंदे को छोड़ देगा। बस यही निशानी है इस बात की कि हमारी ये परफेक्ट सी पेस्ट या फिर सॉस एकदम तैयार है। इसे इतना ही गाढ़ा रखेंगे। चलें जी, अब फ्लेम को ऑफ कर दें और इसे एक बोल में निकाल लें। स्पैचुला की मदद से इसे हल्का सा फैला देंगे ताकि ये जल्दी से रूम टेम्परेचर पे आ जाए। तो जैसे ही हमारी ये डो या सॉस रूम टेम्परेचर पे आएगी, आप इसमें डाल दें 1 टेबलस्पून के करीब सोया सॉस का। 1 टेबलस्पून ही मैं इसमें शामिल करूँगी चिली सॉस। अच्छा जी, अब आ जाती है चिकन की बारी। तो चिकन लिया है मैंने तकरीबन 1.5 कप के बराबर उबला हुआ श्रेड किया हुआ, और अगर वज़न में देखें तो तकरीबन 300 ग्राम के बराबर ये चिकन होगा। बॉयल करते वक्त मैंने इसमें हल्का सा नमक डालकर बॉयल कर लिया था। चिकन के साथ ही मैं ऐड कर दूंगी नूडल्स, क्योंकि बन रहे हैं मज़ेदार से चिकन नूडल्स कबाब। तो ये इंस्टेंट नूडल हैं जो अक्सर हम बच्चों को बना कर देते हैं। नूडल्स को बॉयल करें, बॉयल करने के बाद छान लें और हल्का सा ऑयल लगा कर रखें ताकि आपस में चिपके नहीं। तो मैंने नूडल्स के 2 पैकेट का इस्तेमाल किया था। अब इसमें डाल देंगे नूडल्स के साथ जो मिलता है टेस्ट मेकर, उसे भी ज़ाया नहीं करेंगे बल्कि कबाब में ऐड करेंगे तो कबाब के जायके को 4 चांद लग जाएंगे। अच्छा, फ्लेवर मैं यहाँ पर नूडल्स का चटपटा इस्तेमाल कर रही हूँ। डालेंगे इसमें ढेर सारा हरा धनिया और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें 1 टेबलस्पून। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो फिर हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। तो बस जी, अब कुछ भी नहीं करना आप लोगों ने। अगर आप लोगों के हाथ अच्छे तरीके से धुले हुए हैं और आपके नाखून कटे हुए हैं तो हाथों से अच्छे तरीके से मिक्सिंग करें, क्योंकि जितनी अच्छी मिक्सिंग हाथों से होती है उतनी किसी भी स्पैचुला या चम्मच से नहीं होगी। मिक्सिंग कर लें तो चलें कबाब बनाना स्टार्ट करते हैं। हाथों को ग्रीस कर लें ऑयल की मदद से, और अब आप कबाब को जो भी शेप देना चाहें दे सकते हैं। राउंड बना लें या फिर मेरी तरह सिलेंडर शेप में बना लें। तो ये मज़ेदार से चिकन नूडल्स कबाब में मैंने ऐसी कोई चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया जिससे ये ख़राब हो। तो आप इन्हें 4 से 5 दिन के लिए फ्रिज में रख कर इस्तेमाल कर सकते हैं, और फ्रीज़ करना चाहें तो हाफ़ डन करके इन्हें फ्रीज़ करें।
आगे चलकर मैं आपको बताती हूँ कि आप इन्हें किस स्टेज पर फ्रीज़ कर सकते हैं। तो देखें सारे कबाब मैं बना चुकी हूँ। अब बारी आती है इनकी कोटिंग की। तो कोटिंग के लिए ले लिया है मैंने 2 कप के बराबर ब्रेड क्रम्स। ये होममेड ब्रेड क्रम्स है। और इसके अलावा 1 से 2 अंडे, जिसे आप लोगों ने अच्छे तरीके से फेंट लेना है। और इसी स्टेज पर अगर तो रेसिपी आप लोगों को ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो, रेसिपी को लाइक कर दिया करें और चटपटे पकवान को सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। कबाब उठाएं, अंडे में डिप करें और ब्रेड क्रम्स में अच्छे तरीके से लपेट लें। तो ये कबाब कोई इतने क्रीमी और टेस्टी बनकर तैयार होते हैं कि खाकर आपको मज़ा आ जाएगा। मेरे तरीके से कबाब बनाएंगे ना तो यकीन करें आप इस रेसिपी के फ़ैन ही हो जाएंगे। चलें जी, इस तरीके से मैंने सारी कोटिंग कर ली है। अब इस स्टेज पर आप लोग इन्हें फ्रिज में रख कर तकरीबन 4 से 5 दिन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर फ्रीज़ करना चाहें तो ऑयल में इन्हें हल्का सा फ्राई कर लें, हाफ़ डन करें। जब कबाब अच्छे तरीके से ठंडे हो जाएं तो बस फ्रीज़ कर लें तकरीबन 15 से 20 दिनों के लिए। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये चिकन नूडल्स कबाब फ्राई करने के लिए आप इन्हें फ्राइंग पैन में फ्राई करें। चपटे बर्तन में फ्राई करेंगे ना तो एक तो इनका कलर अच्छा आएगा, दूसरा इनकी कोटिंग नहीं उतरेगी, ये क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। शैलो फ्राई करेंगे हम इन्हें और उलटते पलटते रहेंगे। कबाब फ्राई होने में देरी कितनी लगती है, दोनों साइडों से अच्छा सा कलर आ जाए तो बस जी निकाल लेते हैं इन्हें और गर्मा गर्म सर्व करें केचप या फिर हरी चटनी के साथ। आप ये क्रीमी कबाब बनाकर बच्चों के लंच बॉक्स में दें, यकीन करें वो चीज़ के कबाब समझकर चट कर जाएंगे। तो लग रहे हैं ना टेस्टी। आप भी बनाएं और अपना फीडबैक दें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं और मज़ीद आप लोग क्या देखना चाह रहे हैं। तो मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम क्रीमी और टेस्टी कबाब। आप लोग जब खाएंगे ना तो खाते ही रह जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। फ़ाइज़ा को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। टिल देन, अल्लाह निगहबान।